इस कहानी को और बेहतर सुनने के लिए अपने ईयरफोन्स का इस्तेमाल करें। उस नए घर में साकिब दरवाज़ा खोलकर जैसे ही अंदर घुसा तो पूरे घर में एक महक थी। सामान पैक करके साकिब सोफे पर बैठकर रेस्ट करने लगा कि कुछ पल बाद उसके किचन से कुछ बर्तनों के गिरने की आवाज़ सुनाई दी और जाकर देखा तो उसकी किचन की खिड़की से एक काली बिल्ली बाहर जाती हुई दिखी कि अगले ही पल डोरबेल बजी। दरवाज़ा खोला तो देखा सामने उसका दोस्त वसीम खड़ा था। साकिब ने वसीम को अंदर बुलाया और चाय ऑफ़र करते हुए उसे अपने नए घर के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें बताई। साकिब और वसीम दोनों सोफे पर बैठे बातें कर ही रहे थे कि वसीम ने पूछा, क्या बात है भाई, नया घर लिया नहीं, नौकर भी रख लिए? उसकी पूरी बात सुनने के बाद साकिब ने किचन में झांक कर देखा और वसीम को जवाब दिया, कौन सा नौकर भाई, क्या दिख रहा तुझे? ये सुनने की देर थी कि वसीम थोड़ा हैरान होते हुए बोला, तो ये आदमी कौन है जो इतनी देर से हमारी बातें सुन रहा है? वसीम की बातों से साकिब थोड़ा चिढ़ गया और गुस्से से बोला, अच्छा तो तुम लोगों को क्या लगता मुझे समझ नहीं आता? जलते हो तुम सब मेरी तरक्की से। इससे पहले कि वसीम कुछ कहता, साकिब की गुस्से से भरी निगाहों के साथ साथ उसकी बदलती आवाज़ ने एक ऐसा जवाब दिया साकिब को कि साकिब सर से पैर तक कांप उठा। और तेजी से दौड़ता हुआ उस घर से बाहर निकल गया। कुछ देर बाद साकिब अपने कमरे में जाकर सो गया। साकिब को नींद आए बस थोड़ी ही देर हुई थी कि किसी के धीमे से आते हुए कदमों की आवाज़ के साथ साथ एक आवाज़ और सुनाई दी, जिसका मतलब था यहाँ से चला जा वरना अंजाम बहुत बुरा होगा। और अगले ही पल उसे कमरे की खिड़की से किसी के रोने की आवाज़ें सुनाई दी। घबराकर साकिब उठा और देखा तो उस खिड़की पर वही बिल्ली थी जो कुछ देर पहले किचन में दिखाई दी थी। सुबह का ब्रेकफास्ट करके घड़ी की तरफ देखा तो इस वक्त सुबह के 9 बजे हुए थे। साकिब ने ब्रेकफास्ट किया और ऑफिस जाने के लिए बस तैयार ही हो रहा था कि उसके घर की डोरबेल बजी। साकिब ने जाकर दरवाज़ा खोला तो सामने एक पुलिस वाला खड़ा था जिसके हाथ में वसीम की फ़ोटो थी। पुलिस वाले ने साकिब से पूछा, क्या तुम इस आदमी को जानते हो? तो साकिब ने उसे बताया कि वसीम उसका दोस्त है। उस पुलिस वाले ने उसे बताया कि उसके घर से कुछ दूरी पर वसीम की लाश मिली है और आसपास के रहने वाले लोगों ने आखिरी बार उसे साकिब के ही घर में आते हुए देखा था। तो कुछ देर इंक्वायरी करने के बाद पुलिस वहां से चली गई। साकिब को मानो जैसे एक बड़ा झटका सा लगा हो और वो अपनी सुध बुध खोकर वहीं सोफे पर बैठ गया। और बैठे ही बैठे साकिब के दाहिने कान में एक आवाज़ सुनाई दी, साकिब ने पलट कर देखा तो पीछे कोई नहीं था और हर एक बार ये आवाज़ कमरे के हर एक कोने से लगातार साकिब को सुनाई दे रही थी। साकिब ने अपने दोनों हाथ अपने कानों पर रखे और चीखता हुआ
वहीं फर्श पे बेहोश होकर गिर गया। जब आँख खुली तो पूरे घर का सामान इधर उधर बिखरा हुआ था और वहीं दूसरी तरफ उसके कानों में एक धीमी आती आवाज ने उसका ध्यान खींचा। साकिब ने खुद को होश में लाते हुए डरते डरते उस आवाज का पीछा किया। आवाज का पीछा करते करते साकिब घर की छत तक पहुंच गया और टेरेस का दरवाज़ा खोलकर जैसे ही वो छत पर दाखिल हुआ तो एक आदमी काला कुर्ता और पजामा पहनकर अरबी भाषा में बोल रहा था। जहां चांदनी रोशनी में साकिब की बस एक परछाई दिखाई दे रही थी, वहीं उस आदमी की चार चार परछाइयाँ थीं। तो साकिब को भी समझने में देर नहीं लगी कि आखिर वो आदमी एक जिन था। डर और घबराहट दोनों साकिब की आवाज़ में साफ साफ सुनाई दे रहे थे और उसी घबराहट भरी आवाज़ के साथ हिम्मत करते हुए साकिब ने उस आदमी से पूछा, कौन हो तुम? क्या चाहते हो तुम मुझसे? आखिर मैंने बिगाड़ा क्या है तुम्हारा? उसकी बात सुनकर वो आदमी हल्के से हंसते हुए पीछे पलटा और उसका चेहरा देखकर साकिब के शरीर का पूरा खून एक झटके में जम गया। उसका चेहरा किसी कोयले की तरह सुन्न और काला था और उसके चेहरे पे कई सारी दरारें थीं, जिनमें से हल्की सी आती आग की रोशनी साफ साफ दिखाई दे रही थी। साकिब तेजी से नीचे की ओर भागा और एक आवाज़ हंसते हुए उसका पीछा कर रही थी। साकिब अपने कमरे में जाकर बेड के नीचे छुपकर लेट गया। अपनी सांसों को रोकता हुआ साकिब पूरे कमरे में इधर उधर देख ही रहा था कि उस जिन का साया साकिब के पास ही आकर रुक गया और एकदम से उसके सामने उस जिन का चेहरा आया और वो जिन साकिब से बोला, अलन मदा सताफिल अदारिक वला कुन अलन बैद फौत अल अवान। और इसके साथ ही उस कमरे का बंद होता हुआ दरवाज़ा और साकिब की तड़पती चीखों की आवाज़ के साथ ही साथ वो बुरी रात भी ख़त्म हो गई। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही स्टोरीज़ के लिए जुड़े रहिए।